तो प्रॉब्लम ये निकली है कि इसका डिस्प्ले जो है ना इसके अपने VGA के ऊपर दूसरी LCD के ऊपर आ रहा था, प्रॉपर वर्क कर रहा था, लेकिन इसकी अपनी जो LCD है ना उसके ऊपर इसका डिस्प्ले नहीं था आ रहा। तो इसके जो LVDS जैक है ना, ये LVDS इसका जैक है, इसके ऊपर ना डाटे जो है ना वो प्रॉपर तौर के ऊपर नहीं पहुँच रहे थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी दोस्तों, आज फिर एक नई इन्फो के साथ मैं आपके खिदमत में हाजिर हूँ। ये डेल का लैपटॉप है, डेल लैटिट्यूड है E6420। ठीक है, ये चेक करें, ये मॉडल है इसका डेल लैटिट्यूड E6420। प्रॉब्लम ये आ रही है कि ये इसका अडाप्टर प्लग इन करते हैं, बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये अडाप्टर इसका प्लग इन किया है, तो अभी इसको ऑन करते हैं। ये स्विच ऑन हो गया है, ये दो लाइट ऑन हुई हैं, इसकी हार्ड की भी लाइट ब्लिंक कर रही है और साथ बैटरी की। ठीक है, लेकिन ये डिस्प्ले नहीं आ रहा। ठीक है, किसी टाइम ये बंद हो जाता है मुकम्मल प्रॉपर तौर पे, लाइटें मुकम्मल जो है ना वो ख़त्म हो जाती हैं और किसी टाइम ऐसे ही इसकी लाइट जो है ना ये ब्लिंक करती रहती है हार्ड की, और डिस्प्ले जो है ना इसका नहीं आता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, इसको चेक करते हैं क्या मसला है, किस एरिया में प्रॉब्लम है, किस चीज़ की प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले इसका जो है ना बिस्मिल्लाह, ये बैटरी इसकी अनप्लग कर लेंगे। बैटरी प्लग अनप्लग कर लीजिए इसकी। अभी इसका ये डी पैनल है, इसके ऊपर जितने भी इसके स्क्रू वगैरह लगे हुए हैं ये ओपन कर लेंगे। ये स्क्रू उसके ओपन हो गया मुकम्मल। अब ये इसका डी पैनल जो है ओपन करेंगे, बिस्मिल्लाह। डी पैनल इसका ओपन कर लिए। तो उसका जो प्रॉपर तौर पे पहले जो काम है वो चेक करेंगे, इसकी रैम चेक करेंगे कि रैम को प्रॉब्लम तो नहीं है। पहले रैम वेरीफाई कर लेंगे दोनों। ठीक है, उसके बाद ये इसका CMOS सेल है, इसको इसका जैक जो है ये निकाल देंगे। तो वेरीफाई जो रैम है ना वो स्लॉट वगैरह साफ़ करके, रैम भी साफ़ करके, तो ये स्लॉट के अंदर लगाते हैं, फिर इसको ऑन करते हैं। ये नहीं, ये रैम साफ़ करके लगाई है हमने। तो अभी इसका अडाप्टर लगाते हैं, बिस्मिल्लाह। ये अडाप्टर प्लग इन किया है, ये ऑटोमेटिकली ऑन हो गया क्योंकि इसका CMOS जो सेल है वो हमने उतारा हुआ है, ऑटोमेटिकली ऑन हो गया। ये लाइटें दिख रहे हैं नहीं जल रही, तो ये 2 से 3 दफ़ा जो है ना वो ये ऑन ऑफ होगा क्योंकि इसका CMOS जो है सेटिंग वो डिफ़ॉल्ट हुई हुई है। ये देखिए खुद बहुत ही ऑन हो गई। 2 से 3 दफ़ा इसको छोड़ देंगे ऑन ऑफ होके, तो प्रॉपर जो है ना फिर देखते हैं, चेक करते हैं कि डिस्प्ले आता है इसका या नहीं आता। रैम लगा के इसको 2-3 दफ़ा ऑन ऑफ हुआ है, लेकिन उसके बाद स्टिल वही प्रॉब्लम आ रही है। तो अभी ये इसका चेक करेंगे अडाप्टर वगैरह उतार के। तो ये मुकम्मल इसका बोर्ड बाहर निकालेंगे, इसके मुकम्मल स्क्रू ओपन करके। तो ये मदरबोर्ड जो है इसका बाहर निकाल लेंगे। प्रोसेसर इसका गर्म हो रहा है, हीटअप हो रहा है, प्रोसेसर चेक करने की ज़रूरत नहीं है, बोर्ड इसका बाहर निकालेंगे। बिस्मिल्लाह, इसका बोर्ड बाहर आ गया। इसको प्रॉब्लम ये निकली है कि इसका डिस्प्ले जो है ना इसके अपने VGA के ऊपर दूसरी LCD के ऊपर आ रहा था, प्रॉपर वर्क कर रहा था, लेकिन इसकी अपनी जो LCD है ना उसके ऊपर इसका डिस्प्ले नहीं था आ रहा। तो इसके जो LVDS जैक है ना, ये LVDS इसका जैक है, इसके ऊपर ना डाटे जो है ना वो प्रॉपर तौर के ऊपर नहीं पहुंच रहे थे। तो ये चीज़ चेक करें आप, ये जो है ना डायोड लगे हुए हैं 2। ठीक है, ये 2 डायोड है, एक रेजिस्टेंस है, ये इसने पेयर बनाया हुआ है 2 का, एक डाटा ये है, एक डाटा ये है। तो ये डाटा तो बिल्कुल ओके था, इस डाटे के ऊपर जो है ना वो जंग लगा हुआ था, और डायोड जो है ना वो वर्किंग में नहीं थे। तो ये डायोड उतार के दूसरे डायोड लगाए हैं। उसके बाद ये आप तार वायर देख रहे हैं, ये वायर डाली हुई है मैंने, ये सीरीज़ बनी हुई है। ये एक पिन जो है ना दरमियान से ये वोल्टेज क्रॉस नहीं कर रहा क्योंकि ये एक ही लाइन है, तो ये रेजिस्टेंस से जो है ना सीधी इस लाइन के ऊपर जा रही थी। ये अंदर वाला प्रिंट ब्रेक था, तो इस तक जो है ना ये वोल्टेज नहीं जा रहे। तो डायोड भी चेंज की है, और ये वायर जो है ना फ्यूजेबल वायर भी हमने डाली है। तो अभी इसका डिस्प्ले जो है ना वो लेते हैं, तो इंशाल्लाह ये बिल्कुल ओके होगा, अल्लाह के घर बहुत उम्मीद है। तो चलिए इसको पैक करते हैं, पहले पैक करके बाहर से इसका स्क्रीन लगा के तो डिस्प्ले ले लेते हैं।
लीजिए ये बाहर से इसका ये स्क्रीन का जो है जैक है ये लगाया हमने। तो अभी इसका अडाप्टर जो है वो प्लग इन करेंगे। बिस्मिल्लाह, ये अडाप्टर प्लग इन हुआ है, ये इधर से ऑन हो गया है, ये ऑफ हो गया है क्योंकि इसके ऊपर सीमोस सेल जो है ना वो नहीं लगा हुआ, तो इसने 1 से 2 दफ़ा जो है ना वो ऑन ऑफ होना है। ठीक है, ये चेक करें ऑन हो गया। थोड़ा सा टाइम लेगा क्योंकि सीमोस नहीं है, सेटिंग सेव नहीं है, उसकी वजह से टाइम लेगा डिस्प्ले आने पे। ठीक है, ये चेक करें, ये डिस्प्ले इसका आ गया। ठीक है, तो ये बिल्कुल ओके हो गया। अभी इसको पैक करेंगे, पैक करते हैं इसको, मुकम्मल फिटिंग करते हैं इसकी, तो फिर आपको इंशाल्लाह मुकम्मल इसकी विंडो रन करके तो चेक करवाते हैं। लेकिन ये पैक ही है, अभी इसकी विंडो रन करके चेक कर लेंगे एक दफ़ा। ये अडाप्टर इसका प्लग इन करते हैं। बिस्मिल्लाह। ठीक है, ये अडाप्टर इसका प्लग इन हो गया। ये ऑन ऑफ की लाइट जो है ये एक दफ़ा ऑन ऑफ होगी। ठीक है, ये ऑन हो गई है दोबारा से। तो अभी इसका डिस्प्ले वगैरह जो है ये आएगा, मुकम्मल विंडो शिंडो इसके चलाते हैं, चेकिंग करते हैं। ठीक है, ये डिस्प्ले इसका आ गया। स्क्रीन के अंदर लाइनें हैं 2, लेकिन चलो वो तो पहले की स्क्रीन के अंदर लाइनें हैं। ठीक है, अभी कीबोर्ड नहीं इसका लगाया, कीबोर्ड इसका लगा के F1 कर लेंगे ताकि ये बूट हो जाए। बिस्मिल्लाह, कीबोर्ड लगे इसको, अभी F1 करते हैं। ऑफ करके ऑन करना पड़ेगा इसको क्योंकि कीबोर्ड लगाया है तो कई दफ़ा वर्क नहीं करता। दोबारा से ऑन करते हैं। ये नहीं जी, इसकी विंडो रन हो गई। अभी रिपेयरिंग ऑटोमेटिक रिपेयरिंग में चला गया। चलें, वो तो इसका ऑपरेटिंग सिस्टम का भी मसला हो सकता है। बाकी बिल्कुल ओके है, ऑन हो गया है। जो डेड कंडीशन थी वो चीज़ ख़त्म हो गई है। तो आज के लिए इतना ही, हमें इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।